रस्ते के ऊपर जो इंक्रोचमेंट है उसको निकाला जा रहा है इतना मिलते ही मैं वहां पर पहुंचा पहुंचने के बाद मैं सवाल किया कि क्यों इस तरीके से तोड़ फोड़ कर रही अगर निकालना है तो कुछ टाइम दो उसको निकाली लेकिन म्यूनसिपल कमिश्नर अपनी बात पे अड़े रहे और जे सी भी लगाकर वहां पर जो ठेले थे उसको नुकसान पहुंचाते रहे मैं एहतजाज करता रहा मैं एहतजाज करने के बाद पुलिस के जरिए पुलिस का जुल्म देखिए कि मुझे उठाकर ले जाकर जो है पुलिस स्टेशन के अंदर डाल दिए मैं बताना यह चाह रहा हूं कि जिस ठेलों को निशाना बनाया गया इंक्रोचमेंट जो था तकरीबन निकाल चुके थे लेकिन फिर भी टारगेटेड करके उन ठेलों को हटाया गया और म्यूनसिपल कमिश्नर बीजेपी कायदीन के दबाव में काम कर रहे हैं बीजेपी एमपी धर्मापुरी अरविंद के दबाव में काम कर रहे हैं पुलिस भी बीजेपी के दबाव में काम कर रही है आज मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने का मकसद ही यह था बीजेपी के दबाव में इन ठेलों को निकाला गया आप देख सकते जो यासीन होटल है वो तकरीबन अंदर है म्यूनिसपल कमिश्नर किसके दबाव में काम कर रहे हैं आरमूर बल्दिया किसके दबाव में काम कर रहा है ऐसा लग रहा है कि ये तेलंगाना ही नहीं ये तेलंगाना नहीं है ये उत्तर प्रदेश है हम उत्तर प्रदेश के अंदर जी रहे हैं ऐसा लग रहा है जिस तरीके से मुसलमानों का नुकसान पहुंचाया गया आज पेरकिट के अंदर एक ऐसा माहौल है जैसा कि यहां पर दस लोग मर गए मर गए तो जिस तरीके से गांव के अंदर मातम होता है वैसा माहौल बन चुका है आज गरीब लोगों को नुकसान पहुंचाया गया उनके कारोबार को नुकसान पहुंचाया गया इसकी इतला हम सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब को भी दिए हैं और निजामाबाद जिले के इंचार्ज जनाब अहमद बलाला साहब को भी दिए हैं और इन शह इन जिन लोगों को हटाया गया उनको उनकी आबादकारी के लिए मजलिस इतहादल मुसलमिन काम करेगी और इस मसले को लेकर हम सदर मजलिस के पास भी जाएंगे असदुद्दीन ओवैसी साहब के पास जाएंगे और इन लोगों को दूसरी जगह पर जब तक आल्टरनेट नहीं बताया जाता मजलिस मुस्लिमीन एहत करेगी और हम म्यूनसिपल कमिश्नर से कहना चाहते हैं अगर वो इंक्रोचमेंट को निकालना चाहते हैं तो पहले गोल बंगले से इंक्रोचमेंट को निकाला जाए जो खबरस्तान के सामने ठेले हैं उनको निकाला जाए टारगेटेड अगर मुसलमानों की दुकानों को नुकसान पहुंचाया गया तो मजलिस इतिहादमुसलिमिन खामोश नहीं रहेगी और इनशाला तला जितने भी लोगों को हटाया गया मजलिस उनके साथ है और उनकी दुकान लगाने के लिए फिर से कोशिश करेंगे उनको नई जगह पर अल्टरनेट जब तक नहीं बताया जाता मजलिस उनके साथ है और अल्टरनेट बताकर उनकी दुकानों को लगवाएंगे और सदर मजलिस से नुमाइंदगी करके उनकी दुकानों को आबाद करवाने का काम Meclise İttihad-ı Müslimin kere